Good morning, class prep. Welcome back to online classes. So today I will teach you the subject English. Okay. So this is your English book. So open the book. Page number 6. So children, in the previous class I taught you the second chapter in your English book, phonic sound of vowels. So पिछली क्लास में मैंने आपको कौन से क्या पढ़ाया था लेसन? फोनिक साउंड ऑफ वॉवल्स के बारे में पढ़ाया था। तो हमने स्टार्ट किया था ए वॉवल्स वाले वर्ड हमने पढ़े थे। सो टुडे आई विल टीच यू ई वॉवल वर्ड्स। ओके, सो लेट्स स्टार्ट नाउ। HEN hen, PEN pen, DEN den, BELL bell, CELL cell, WELL well. So children, ये this is your E vowel words. E sound of vowel. साउंड ऑफ वॉवल इसमें क्या निकल रहा है? ई का साउंड निकल रहा है। पिछली इन द प्रीवियस क्लास आपको मैंने ए वॉवल पढ़ाया था। उसमें क्या था? एम एन मैन, एफ एन पैन ना। तो उसमें ए बीच में देखिए आपके उसमें ए आ रहा था। और इसमें देखिए HENN, इसमें क्या हैन पेन, इन सभी वर्ड्स में आपके क्या है? बीच में ई आ रहा है ना। और इसको इसमें ई का साउंड भी आ रहा है। तो ये आपके सारे वर्ड्स कौन से हो गए? ई वॉवल वर्ड्स हो गए। ठीक है। सम अदर वर्ड्स देखिए यहाँ पे ये नीचे सम अदर वर्ड्स है। चलिए इन्हें भी हम पढ़ते हैं। BED बेड, FED फेड, RED रेड, LED लेड, LEG लेग, PEG पैग, BEG बैग, REG रैग, JET जेट, PET पेट, WET वेट, SET सेट, MEN मैन, TEN टेन, YEN ZEN zen. So children, all the words, ये जो आपकी ये सम अदर वर्ड्स नीचे आपकी बुक में लास्ट में दिए गए हैं। तो ऑल द वर्ड्स इन नोट डाउन इन योर फेयर कॉपी। आज की डेट डालेंगे और ऊपर में क्या लिखेंगे? साउंड ऑफ वॉवल्स, चैप्टर नेम डालेंगे और लिखेंगे ई वॉवल वाले वर्ड्स लिख के आप ये जो नीचे सम अदर वर्ड्स करके जितने वर्ड्स दिए गए हैं इन्हें आप अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे और इसे लर्न करेंगे। ओके चिल्ड्रन, थैंक यू।